आप उसको जब फिर से ऑन करते हो तो एक ऐड डिस्प्ले होता है, ये ऐड से भी आपको पैसा आता है, और सबसे मजेदार बात, आपके 8 लेवल तक बढ़ता है। तो सोचिए, जितने बार मोबाइल खोलेंगे उतने बार आपको मिलता है। आगे बढ़ते हैं, शॉपिंग। शॉपिंग बहुत बड़ा एक ऑप्शन है पैसा कमाने का। हम लोग दिन भर आजकल ऑनलाइन कुछ ना कुछ खरीदते हैं, यहां से खरीद लो ना, वहीं से खरीदो जहां से खरीद रहे हो, परंतु लिंक अलग होगा, इनको मिलेगा पैसा, ये आपको देंगे। शॉपिंग का मेरे ख्याल से 1 महीने बाद आता है पैसा, क्योंकि 1 महीने का टाइम रहता है वापस करने को, तो जब वेरीफाई हो जाता है तब शॉपिंग का पैसा बनता है। तो दोस्तों, शुरू कर दीजिए शॉपिंग और पैसा कमाइए। आगे बढ़ते हैं, गेम्स। देखिए, गेम्स एक ऐसा ऑप्शन है जो आजकल हर इंसान खेलता है, चाहे वो बड़ा हो, छोटा हो, बुजुर्ग हो। जिसको गेम्स का शौक है वो गेम्स नहीं छोड़ सकता, खासतौर से स्टूडेंट्स एंड जो स्कूल के बच्चे हैं, इनको अगर ये पता चल जाए गेम्स खेलने से पॉइंट जनरेट होता है, पॉइंट से आप पैसा निकाल सकते हैं, वो भी अपने बैंक अकाउंट में, तो सोचिए क्या होगा। अगर 50 बच्चे भी अगर आपके नीचे अच्छे वाले गेम्स खेलने वाले आ गए, दिन भर बिना मतलब को आप पैसा कमाओगे। कुछ ना कुछ कॉइन तो आते ही रहेगा। कॉइन छनकना का तो वो आपकी आदत हो गई है। मेरे को तो मजा आता है दिन भर कॉइन छनकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, ये सभी चीजों का ध्यान रखिए। एक इंपॉर्टेंट आखिरी में बात बोलूंगा आप लोग से, वो ऐप हो चाहे कोई भी सिस्टम हो, एजुकेशन अपने नीचे से लेके ऊपर तक हर व्यक्ति तक पहुंचाओगे तो ही पैसा कमाओगे। अगर नहीं एजुकेट करोगे तो वैसे ही आएगा कॉइन जैसे आता रहा है। और दूसरी चीज, वो ऐप के अंदर जब आप अंदर रहते हैं, वो ऐप के अंदर देखते हैं, तो वो ऐप के अंदर कुछ चीजें को ध्यान रखिए कि अगर आप चाहते हो वो ऐप में आपकी आईडी वो ऐप की साइट पे रेफर हो, तो पर्सनल पेज में जाकर अंदर दिया हुआ है उसको ऑन करना पड़ता है, उसको ऑन कर दीजिएगा। इसका वीडियो भी बनाया हुआ है मैंने, उसको देख लीजिएगा। पर्सनल पेज के अंदर ऑन करने का ऑन और ऑफ का बटन है कि आपका जो नाम, आपका जो रेफर आईडी है वो ऐप की साइट पे रेफर हो तो उसको ऑन करना पड़ता है, तो आप उसको ऑन कर दीजिएगा। इससे आपकी ज्वाइनिंग अपने आप भी आती है कई बार, और हिंदुस्तान नहीं पूरे वर्ल्ड में कहीं भी आ सकती है। कोशिश करिए इंटरनेशनल ज्वाइनिंग मिले आपको। इंटरनेशनल ज्वाइनिंग में जाकर आप लोगों को रेफर करिए। मेरे इंग्लिश ऑडियोज भी बने हैं, उसको शेयर करिए, अपनी लिंक डालिए, उसमें आपको 100% ज्वाइनिंग आएगी। काफ़ी लोगों ने बताया सर बहुत फ़ायदा हुआ है मेरे को इंग्लिश वीडियो से। मैं और भी इंग्लिश वीडियोस बनाऊंगा, मैं थोड़ा सा रुका हुआ हूं अभी। तो दोस्तों, इस वीडियो से हमने ये सीखा कि हम Perkenalkan, share, introduce, promote kepada teman-teman untuk install apps yang menarik. Namun, adakah syarikat apps berkenaan menghargai usaha anda? Tidak, bukan. Mereka tidak peduli, malahan tidak mengenali anda. Tetapi di Wow Apps, ianya berbeza. Setiap kali anda mengajak sesiapa sahaja download dan install Wow Apps, anda akan mendapat penghargaan daripada syarikat dengan bayaran dan plan insentif yang lumayan. Mengapa anda harus sertai Wow Apps? Wow Apps adalah percuma seperti apps Messenger dan media sosial yang lain. Bezanya adalah 70% daripada keuntungan Wow Apps akan disalurkan ke ahli-ahli komuniti seperti anda. Apa yang anda peroleh, anda boleh menderma kepada salah satu daripada 2,000 charity di 110 buah negara, atau gunakan pendapatan anda yang anda miliki untuk kegunaan diri sendiri. Pilihan adalah milik anda. Dari mana punca pendapatan Wow Apps? 70% daripada pendapatan Wow Apps adalah datangnya daripada cold market sebanyak 5 bilion USD pasaran, nilai pasaran, dan juga daripada advertising market, berjumlah 135 bilion USD volume market. Dan 70% daripada pendapatan dan margin keuntungan ini disalurkan ke ahli komuniti yang telah sama-sama mempromosikan Wow Apps ke seluruh dunia. Aplikasi Wow App sama seperti Wow App, WhatsApp, WeChat, Telegram, Line, TikTok dan sebagainya. Namun di sini Wow App mempunyai satu kelebihan di mana aplikasi lain tidak ada kelebihan seperti mana aplikasi Wow Apps. Anda akan dapat menjana pendapatan jika menggunakan Wow Apps dengan hanya berchatting, voicemail